बसमिलीम नहमदूनसली रसूल करीम अम प्यारे दोस्तों में नाफ़े चैनल में आपको खुश आमदी मेरा नाम मोहम्मद अहसानल सजाद है और आज की वीडियो में हम कबाइल अरब की दूसरी बड़ी किस्म अरब आरबा यानी कहतानी अरब और उसकी शाखों पर बात करेंगे इससे पिछली वीडियो में हमने अरब बायदा पर बात की थी और जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी उनके लिए उस वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मौजूद है तो आइए अब मौजू पर आते हैं दोस्तों कहतानी अरब जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में भी बताया यश्टप बिन यारब बिन कहतान की नस्ल से थे और इन्हें असल और खालिस अरब कहा जाता है जबकि इसके मुकाबले में अदनानी अरबों को अरब मशारबा कहते हैं यानी वो अरब जो गैर अरब से अरब आने की वजह से अरब कहलाने लगे अदनानी अरबों के बारे में हम अगली वीडियोस में बात करेंगे तो दोस्तों कातानी अरब का असल गहवारा यमन की सरजमीन थी और यहीं इनके ख़ानदान और कबीले मुख्तलिफ शाखों में फैले और पले बढ़े कहतान के बारे में मौर्रीन के मुख्तलिफ अकवाल हैं बाहना है कि कहतान हजरत हूद्लाम का बेटा था बास कहते हैं कि इनका भाई था और यह भी कहा गया कि कहतान का नाम ही हूद था और बाद ने इसका नसब हजरत इस्माईल से मिलाया है बहर मौर्रखीन के इसमें मुख्तलिफ अकवाल हैं अलबा जमूर का कौल यही है कि यमनी अरब वगैरह इस्माईलम की नस्ल से नहीं है बल्कि पूरे अरब की आबादी और कबाइल कहतानी और अदनानी अरब पर मुनकसम है इसी कहतान की नसल से कौम सबा वजूद में आई तो आइए अब सबसे पहले कौम सबा का ही कुछ तारफ़ कर लेते हैं दो तो सौ कौम सबा एक ऐसी जमीयत और कौम थी जो तो जजीर अरब के जुनूब में यमन की सरजमीन में रहती थी और एक आला हुकूमत और दरखशांत तमदन की मालिक थी मसंद अहमद में इब अब्बास रजील्ला से रवायत है कि रसूल सल्ला वसलम से सवाल किया गया कि आया सबा कोई मर्द है या कोई औरत या किसी मुल्क का नाम है आप सल्ह वसलम ने फरमाया कि सबा एक मर्द था जिसके दस बेटे थे उनमें से छह यमन में जा बसे थे और चार शाम में मजहिज किंदा, अज अशर अनमार और हेमियर ये छह कबीले यमन में जबकि लखम जुजाम आमला और गसान ये चार कबीले शाम में जा बसे और इनमें हर एक शख्स से एक अलग कबीला वजूद में आया दो सौ कौम सबा केजो जवाल का दौर सदियों पर मोहित है एक वक्त था के इतदारो अख्तियार और तहजीबो तमदन के हवाले से इस कौम का तोती बोलता था और रूम और यूनान की तहजीबें इनके मुकाबले में कोई हैसियत नहीं रखती थी इस कॉम का आपाशी का निज़ाम इंतहाई मरबूत और मनज़म था इस कॉम ने बारिश का पानी जखीरा करने के लिए बंद बना रखे थे इनका दारखिला और मरकजी शहर मारब था जो यमन के मौजूदा दारकूमत सना के मशरक में तकरीबन साठ मील के फ़ास पर है शहर के जनूब में दाएँ बाएँ दो पहाड़ हैं जिनका नाम कोह अबलक है और चूंकि अरब के मुल्क में कोई दायमी दरिया नहीं और पानी पहाड़ों से बहकर रेगिस्तानों में खुश्क और ज़ाया हो जाता और ज़रात के मशरफ में ना आ पाता लिहाजा कौम सबा ने इन दो पहाड़ों के बीच में तकरीबन आठ सौ कबल मसीह में एक बंद तमीर किया ये बंद तकरीबन एक सौ पचास फुट लम्बी और पचास फुट चौड़ी एक दीवार थी जिसका अक्सर हिस्सा तो अब मिट चुका एक तहाई दीवार अब भी बाकी है यह बंद कौम सबा के इंजीनियरों की फनकारी का आला नमूना था इस इलाके की आबो हवा और जमीन इतनी साफ और इस कदर लतीफ़ और पाकिजा थी कि यहां जहरीले जानवर और मक्खी मच्छर वगैरह भी न होते थे मौसम नहायत मतदल था न गर्मी न सर्दी यहां के बागत में कसर तादाद में फल उगते थे गर्ज यह कौम बड़ी फारगुल बाली और खुशहाली में और अमनोसकून और आराम चैन से ज़िंदगी बसर कर रही थी मगर नेमतों की कसरत और खुशहाली ने इस कौम को सरकश बना दिया अल्लाह ताला ने इस कॉम की हिदायत के लिए बाद दीगरे अम्बिया को मबूस फरमाया जो इस कौम को अपने रब की नेमतें याद दिला दिलाकर अजाब इलाही से डराते रहे मगर इन सरकशों ने अल्लाह तला के मुकदस नबियों की तकजीब की और कुफरान नमत ने किया और जब इस कौम का तोनो इस हद से ज़्यादा बढ़ गया तो अल्लाह ताला ने इस कौम पर सैलाब का आजाब भेजा जिससे इन लोगों के बाग़ात और अमवालों मकानात सब गर्क होकर फना हो गए और पूरी बस्ती रेत के तोों में दफन हो गई और ये कौम इस तरह तबाह वर्बाद हुई कि इनकी बर्बादी मुल्क अरब में ज़रबुल मिसल बन गई यह अजीमशान बंद जिसे सद्दलारिम यह सद्द, सद्द मारब भी कहा जाता है छठी सदी ईस्वी में जहूर इस्लाम से कुछ कबल टूटा इसकी तबाहकारियों के आसार सदियों बाद तक कायम रहे इस सैलाब का जिक्र कुरान पाक में भी सैरलारिम के नाम से सूर सबा में आया है जहां अलारम से मुराद बंद लिया गया है दो सौ कहतानी अरबों को आम तौर पर मौरखीन दो बड़ी शाखों में तकसीम करते हैं जो हेमियर और कहलान पर मुश्तमिल हैं हेमर और कहलान सबा के दो फर्जंद थे और सबा यशत बिन यारप बिन कहतान का बेटा था यही सबा कहतानी अरबों का मूर से आला है और इसी के नाम पर पूरी कौम बाद में कौम सबा कहलाई हमियर कबाइल की मशहूर शाखें जैद अलजूर खुजा और सकासिक हैं जबकि कहलानी कबाइल की मशहूर शाखें हमदान अमार तई मसिज कंदा अशर लखम जुजाम अज असो खजरज और औलाद जफन हैं जिन्होंने आगे चल मुल्क शाम के अतराफ में बादशाहत कायम की और आल ग़सान के नाम से मशहूर हुए दोस्तों इस वीडियो में हम सिर्फ हेमर कबायल की तफसील देखेंगे और कहलानी कबाइल पर इनशा अगली वीडियो में बात करेंगे जैसा कि मैंने पहले ज़िक्र किया कि हमियर सबा का फरजंद था और इसकी औलाद से हमियरी कबाइल वजूद में आए जिन्होंने ममलिकत सबा के बाद हमियरी सल्तनत की बुनियाद रखी ये कबाइल अपने बादशाह को तब्बा कहते थे जैसे फ़ारिस के बादशाह को किसरा रूम के बादशाह को कैसर मिसर के बादशाह को फिरौन और हबशा के बादशाह को निजाशी कहा जाता था इन्होंने एक अरसे दराज तक यमन के मगरबी हिस्से को सल्तनत करार देकर अरब शाम इराक़ और अफ्रीका के बाद हिस्सों पर हुकूमत की ये लोग नहाय ताकतवर और हर तरह के मादी साजो सामान से आरास्ता थे और आग की पूजा करते थे कुरान पाक में भी कौम तुब्बा का जिक्र है मुख्तलफ़ रवायात से मालूम होता है कि तुब्बा बादशाह अपनी कौम के बरखिलाफ दीने यहूद पर ईमान ले आया था और इसका काबे पर गिलाफ चढ़ाना भी मशहूर है इस तुब्बा का नाम असद था और इसकी कुनीत अबू करीब थी इसने अपनी कौम हमियर को भी यहूदियत की तरफ बुलाया लेकिन उन्होंने इसको जुटला दिया इन्हीं हिमयरी बादशाहों में एक और यहूदी बादशाह जू नवास भी था जिसका नाम यूसुफ बिन शराबील था इसने बहुत से अहले ईमान ईसाइयों को कत्ल किया था और जब भी यमन के जवाल की दास्तान का तस्करा होता है तो लामोहला जू नवास का नाम भी आ जाता है क्योंकि यही जू नवास जालिम बादशाह था जिसके व सितम के बाद आने वाले जवाल को कभी उरूज नसीब न हुआ कहा जा सकता है कि जू नवास यमन की तहजीब सकाफत के ताबूत में आखिरी कील साबित हुआ इसने नजरान पर भी हमला किया जो उस वक्त ईसाईत का गढ़ था और मुख्तसर ये कि इसने खंदकें खुदवा कर आग लगवाई और हर ईमान वाले को आग के गड़े में डालकर जिंदा जला दिया जिसका इशारा कुरान पाक की सूर बरूज में भी है इनमें से सिर्फ एक ही शख्स बच निकलने में कामयाब हुआ ये घोड़े पर भाग खड़ा हुआ और सीधा रूम के बादशाह कैसर के पास पहुंच गया कैसर ने हबशा के बादशाह नजाशी को ख़त लिखा चुनाचे ये शख्स वहाँ से हबशा के नसरानियों का लश्कर लेकर जिसका सरदार अबरा था यमन आया यहूदी मगलूब हुए और यमन यहूदियों के हाथ से निकल गया जूनवास भाग निकला लेकिन बिल आखिर वो पानी में गर्क हुआ फिर सत्तर साल तक यमन में हबशा के नसरानियों का कब्जा रहा और बिल आखिर कबीले के सैफ बिन जी ने फारिस की सासानी सल्तनत के बादशाह खुसरो नौशेरवान आदिल से इमदादी फौजें अपने साथ लीं और यमन पर चढ़ाई कर दी और उसे फतह नसीब हुई इस तरह उसने एक मरतबा फिर से हमियरी सल्तनत क़ायम की हमियर कबाइल की मशहूर शाखें जैसा कि पहले बताया जैद अलजमूर बनु खुजा और सकासिक हैं खुजा के बारे में मौर्रखीन का इख्तिलाफ़ है बास इनको अदनानी कहते हैं जबकि बास माहरीन अंसाब के मुताबिक ये कहतानी हैं इबन साहाक़ ने इनका नस्ब कजा बिन मालिक बिन हमियर बिन सबा बयान किया है और बाम ने नसबदानों के इन दोनों अकवाल की ये मुताबिकत बयान की है कि मालिक बिन हमियर ने एक जुर्मी ख़ातून से शादी की जिससे कज़ा पैदा हुआ फिर नमोलूद कज़ा की वालदा माद बिन अदनान की जोजियत में आ गई और हसब रवाज वो अपनी वालदा के नए शोहर की तरफ मंसूब हो गया बाकी असल हकीकत अल्लाह ही जानता है इबन कसर रिखा है कि माहिर अनसाब मोहम्मद बिन सलाम बसरी के मुताबिक अरब के तीन कबाइल हैं अदनानी कातानी और कज़ा उससे किसी ने पूछा कि इनमें अक्सरीत किसकी है तो उसने जवाब दिया कि यह क़ा कबीले पर मुनहसर है अगर ये यमनी अरब में शुमार हों तो कातानियों की अक्सरीत है और अगर ये माद में शुमार हों तो अदनानी अक्सरीत में होंगे आलम इसके साथ ही दोस्तों मैं आज की वीडियो का अख्ताम करता हूँ इससे अगली वीडियो में इनशाला हम कलानी कबाइल पर बात करेंगे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको इसमें किसी किस्म की कोई कमी महसूस हुई या आप इस बारे में कोई बेहतरी की राय देना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर इससे आगाह कीजिएगा मैं आपका मशकूर रहूँगा दोस्तों इस वीडियो को दूसरों तक पहुँचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा और जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मजीद वीडियो से बाखबर रहने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ असल वरह वक्